ओम जय श्री राम। ओम जय गौ माता। मित्रों, मैं आपका मित्र बच्चन राय, हिंदू ट्रेडिशनल कम्युनिटी हेल्थ केयर प्रोवाइडर, आप सभी को आज कुछ बताना चाहता हूं कि बुखार की समस्या बहुत सारे लोगों में रहती है और बुखार के साथ साथ बहुत ज़्यादा जो है कफ की समस्या रहती है इस सीज़न में। तो इसके लिए एक हम लोगों का देसी औषधि है, हमारे भारतवर्ष में प्रत्येक जगह पाया जाता है, जिसको बाकस कहते हैं। यहाँ असम में उसको हम बोगा बाहेक कहते हैं। तो ये बोगा बाहेक का पेड़ है जो आप लोग देख सकते हैं। ये बोगा बाहेक का पेड़ है। ये बड़ा पेड़ देखिए, ये बोगा बाहेक है, इसको बाकस भी कहते हैं। इसका जो है पत्ता जो है बहुत ही उपयोगी है। पुराना से पुराना कफ हो और कफ के साथ बुखार लगता हो तो उसमें ये बोगा बाहेक का पत्ता जो है लीजिए और इसमें इसका जो है काढ़ा बनाइए। 5 पत्ता इसका लीजिए, 1 लीटर पानी में 5 पत्ता डालिए। थोड़ा सा इसमें गोल मरीच डालिए, जिसको काली मिर्च कहते हैं। 5 काली मिर्च के दाने डालिए और थोड़ा सा 50 ग्राम सौंठ डालिए और इसका काढ़ा बनाइए और इसका काढ़ा पीजिए। ये बुखार से छुटकारा दिलाएगा और पुराने से पुराने कफ से आपको छुटकारा दिलाएगा। तो इसी वीडियो के साथ आप लोगों का धन्यवाद भी ज्ञापन करते हैं कि आप लोग हमारे वीडियो को पसंद करते हैं। तो ये वीडियो कैसा लगा आप लोग अपने कमेंट लाइक के ज़रिए ज़रूर बताएं। धन्यवाद। ओम जय श्री राम। ओम जय गौ माता।